की मौत हो गई है। ये पीआरओ एलएनजेपी के ने कहा कि 9 लोगों की अब तक मौत हुई है, यानी कि अब बहुत बड़ा ये मामला बढ़ता जा रहा है। 9 लोगों की मौत हो चुकी है दिल्ली कार धमाके में, यानी अब जो है जांच इस बात पर की जाएगी। और जतिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। जतिन, क्या जानकारी है? जतिन, आप हमें सुन पा रहे हैं? हम संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस धमाके के बाद जो अब तक का जो अपडेट है वो ये बता। एलएनजेपी अस्पताल 9 लोगों की मौत और एलएनजेपी के पीआरओ ने इस खबर को पुख्ता किया है अपने तरीके से। 9 लोगों की मौत हो चुकी है।